आमतौर में चिकन बनाने में लगता है 1 घंटा, पर हमें लग गया यहाँ पे 3 घंटा। अब वो कैसे है आओ बताता हूँ। हेलो दोस्तों, हुआ कुछ ऐसे, मैं और मेरा दोस्त फोन चलाते हुए इन पिक्चर्स को देख रहे थे, तभी मेरा दोस्त बोला चिकन बनाते हैं। फिर हम दोनों पद यात्रा करके चिकन लेने चले गए। अब हम दोनों को नहीं पता था ये चिकन बनाना हमें इतना महंगा पड़ेगा कि बनाने बटर चिकन जाएंगे और बनाना पड़ जाएगा मटर चिकन। बटर बहुत महंगा है, इसलिए हमने मटर से ही काम चला लिया। खैर ये चिकन बनाना इतना आसान कहाँ था। आधी तैयारी हुई ही थी कि मेरी छोटी दीदी बोली कि मेरा फेयरवेल है, मुझे स्कूल छोड़ने चलो। तो हम दोनों ने उसे स्कूल छोड़ा और वापस आकर के फिर से लग गए चिकन बनाने। अब इसे बनने में फिर से टाइम लगने वाला था, तो मैंने ओरियो खाया और चिकन देख के मेरे मुंह में पानी आया। पानी बाद में पीऊंगा, पहले चलता हूँ केले के पत्ते काटने। अब केले के पत्ते क्यों? क्योंकि मेरा दोस्त बोला कि केले के पत्ते पे चिकन खाएगा और मैं इसके साथ रहा तो पता नहीं क्या क्या करवाएगा। खैर अभी तो सलाद काटेगा और इतने में हमारा चिकन बन जाएगा। पूरे 3 घंटे बाद चिकन रेडी हो गया और मेरे मुंह में पानी आ रहा था। और मूवी देखते हुए चिकन खाने के बाद मेरे दोस्त का रिएक्शन कुछ ऐसा था, अच्छा मैं भी खा लूं, नहीं तो अकेले ही खा जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय।